भाई अभी जंपर फंस चुके हैं, इसमें से मिट्टी गिरा रहा, निकल नहीं रही है। मिट्टी भाई गिरा चुके हैं, अब देखते हैं निकलती है या नहीं निकलती है। अब तो निकल जाना चाहिए वैसे। लो में नहीं रखा है यार, पता 5 की घड़ी है। इनका समझम ना हो तो बंद कर बनाना। तो भाई वे बहुत बुरी तरह से फंस चुकी है। अभी देखते हैं कैसे क्या निकलता है। ये रही भाई जेसीबी 215। मशीन फिर दोबारा स्टार्ट कर दिए, अब देखते हैं क्या होती है। अब लगे इसका असली जोड़। निकल गया निकल गया। मेरा फिर बैठेगा क्या? चला गया। वही भी रास्ता दोबारा क्लियर कर रहा है ताकि फिर तो अगली गाड़ी ये फंसे ना।